ओ भाई साहब वो ये दो कोट करना जिंदगी दे ओ ले अरे ये केड़ी हरकत ही पीछे सकता है। टीम पे क्या करना गड्डी चकने चली ना बैठ। 4 बंदे करना सब हमारे पास हाँ फुल स्पीड टच रुकना मना है बस रुक जाग नहीं जाना कंप्लीट फिनिश बड़ी इंग्लिश ठीक है बच्चा शायद मैं कुछ तैयार रहा है शॉर्ट्स मारे तुझे तैयार है शॉर्ट्स मारे नहीं छोड़ बे शिट ये गलत है बड़ा गलत है सिंपल अरे शिट यार नेट नहीं चाहिए था सिंपल साफ होने क्यों था एक कायल है Marked a आई location. थी जा स्मोक करें अरे स्मोक तो कर लेजेंडरी प्रो सिंपल स्मोक नहीं करा अरे स्मोक तो करेंगे है ही नहीं। वाह ओ भाई साहब ओ तो शॉर्ट्स मारे थे ओए तो शॉर्ट्स नो मारे